तो दोस्तों आप मेरे YouTube चैनल पर पहली बार आए हो तो कर दीजिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि आपके पास जब भी मैं नई वीडियो लेके आऊँगा तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाएगी। तो चलिए अपनी वीडियो को जैसे कि दोस्तों मैं आज आपके लिए न्यू चीज़ लेके आऊँ। न्यू चीज़ क्या आपने थंबनेल में तो देख लिया है, मैं आपको वापस बता देता हूँ वो न्यू चीज़ क्या है। मैं आज आपके लिए अनबॉक्सिंग लेके आऊँ। वो अनबॉक्सिंग किस चीज़ पर है मैं आपको बता देता हूँ। वो अनबॉक्सिंग है माइक्रोफोन के ऊपर। यदि आप एक यूट्यूबर है तो यूट्यूबर के होने के नाते आप एक माइक्रोफोन तो ढूंढ रहे होगे। वो माइक्रोफोन मैं आज आपके लिए लेके आऊँ चीप प्राइस में और अच्छा सा वॉइस क्वालिटी वाला माइक। तो मैं दिखा देता हूँ आपको वो माइक कौन सा है। तो देखिए वो माइक ये है, इसका नाम है बोया बाय M1 है। इसको आप परचेस करना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप परचेस कर सकते हो। तो लेकिन मैं आपके ऊपर इसके ऊपर डिस्कस करूंगा थोड़ी सी। लेकिन आप ऐसे चाहते हो भाई मेरी हैसियत नहीं है, मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं इसको खरीद सकूँ। जैसे कि मैं इसकी रेंज भी बता देता हूँ आपको। इसकी प्रॉपर्ली अभी कार्ड पे इसकी प्राइस चल रही है, मैं बता देता हूँ आपको। जैसे कि इसकी प्राइस चल रही है 750 रुपये इसकी प्राइस। क्या भरोसा आने वाले टाइम में इसके 800 हो जाए प्राइस। तो आप इसको अफोर्ड नहीं कर सकते भाई, मेरी इतनी हैसियत नहीं है भाई मैं इसको अफोर्ड कर सकूँ। तो मैं आपके लिए एक और माइक है इसका भी नाम, लेकिन वो 200 या 300 रुपये का माइक है, लेकिन इसकी गारंटी मैं नहीं ले सकता। ये बोया बाय M1 है, इसकी 2 साल की गारंटी है। लेकिन जो 200 300 रुपये का माइक आएगा वो इसके है ना 1 साल की भी गारंटी नहीं। 1 साल की तो छोड़ो, इसके आधे घंटे की भी गारंटी नहीं। वो खराब हो जाए तो वो रिटर्न नहीं होता वापस। लेकिन ये बोया बाय M1 है जिसका रिटर्न हो सकता है। तो मैं आपको अनबॉक्सिंग करके बताऊंगा जैसे कि दोनों की। तो चलिए मैं आपको अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ सबसे पहले, और फिर टेस्टिंग बाद में करेंगे अपन। इससे पहले मैं राहुल बोल रहा, आप देख रहे हो टेक्निकल राहुल चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी अनबॉक्सिंग को। तो जैसे कि अपनी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। जैसे कि फर्स्ट अनबॉक्सिंग मैं आपको बता देता हूँ मैं किस चीज़ की अनबॉक्सिंग करूँगा। तो सबसे पहले मैं फर्स्ट अनबॉक्सिंग करूँगा बोया बाय M1 की। तो चलिए अपनी फर्स्ट अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं अपन। तो दोस्तों जैसे कि मेरा प्रोडक्ट आ चुका है तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। इससे पहले मैं इसका नाम बता देता हूँ आपको प्रोडक्ट का। इस प्रोडक्ट का नाम क्या है? तो इस प्रोडक्ट का नाम है बोया बाय M1 है। तो इस प्रोडक्ट का नाम तो देखिए मेरा बिल दे रखा है। तो मैं इन दोनों रेपरों को साइड में से हटा लेता हूँ। जैसे कि इसका टेप है नाम, तो मैं टेपों को हटा लेता हूँ दोनों साइड से। तो इस बॉक्स को एकदम प्रॉपर्ली फाड़ लेना है मेरे को अच्छे से। तो आपको भी अच्छे से फाड़ना है, मतलब क्योंकि रिटर्न नहीं हो सकता वापस। इसको कहीं से भी आप बीच में से फाड़ दो टेढ़ा वेढ़ा कहीं भी, तो इसका कुछ भी हो जाता है ज़्यादा तो फिर वापस रिफ्रेश नहीं हो पाता। तो इस टेप को भी हटा लेता हूँ जिसके ऊपर कवर है जिसको भी। तो एकदम इसकी प्रॉपर अनबॉक्सिंग करें, मतलब इसकी प्रॉपर अनबॉक्सिंग करके बताऊंगा। और इसके अच्छे से मतलब पैक करके दिया गया है मेरे को। और ये देखिए मेरा बोया बाय M1 आ चुका है। तो मैं इसको हटा के दिखा देता हूँ आपको। तो इसको भी बॉक्स को भी अच्छे से फाड़ लेना है। जैसे कि इसकी प्रॉपर अनबॉक्सिंग तो बताऊँगा मैं आपको कि इसके अंदर क्या क्या सामान है। तो मैं इसको हटा लेता हूँ, आप भी देख लेना जैसे। तो इसको साइड में रखता हूँ। तो इसके अंदर से देखिए मेरा बिल और ये बोया बाय M1 निकल चुका है। तो निकाल लेता हूँ। अब देखिए इस बॉक्स में कुछ भी नहीं है, मैं आपको दिखा देता हूँ। एकदम खाली बॉक्स है। तो मैं ढंग से दिखा देता हूँ पहले आपको। तो देखिए एकदम खाली बॉक्स है। तो मैं इसको साइड में रखता हूँ। तो देखिए मेरे कुछ बिल विल है, तो ये वारंटी कार्ड है। देखिए इसको संभाल के रखना है आपको। जैसे कि मैं इसको साइड में रख देता हूँ। इसके अंदर कुछ स्ट्रेस जोन दे रखे हैं, मतलब इसके अंदर बिल विल दे रखा है कि आपको समझना हो कुछ कि भाई मेरे को लगाना कैसे, तो ये लगा सकते हो। मैं इसको साइड में रख दिया हूँ। तो इसके अंदर ये देखिए मेरा बोया बाय M1 निकल चुका है। तो मैं आपको हाथ में लिखा के बता देता हूँ। इसकी 20 मीटर की डोरी है पूरी। इसको आपको समेटने में दिक्कत जाएगी, लेकिन कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है आपको वीडियो बनाने के लिए। और इसको साइड में रख देता हूँ मैं। तो साइड में रखने के बाद देखिए इसके अंदर ये और चीज़ आई है। तो मैं इस और चीज़ को हटा के दिखा देता हूँ आपको। जैसे कि मेरा रेपर है, तो रेपर को हटा लेना है पहले मेरे को। तो रेपर हटा लेना है मेरे को। जैसे कि मैं रेपर हटा लिया हूँ। हटाने के बाद देखिए इसमें से अंदर से मेरे निकला है। तो ये देखिए मेरे कॉलर चिप निकली है। इसको मतलब ये कॉलर चिप जिसकी है प्लास्टिक की है, तो इसको भी साइड में रखते हैं। तो ये मेरा माइक है, तो इसको भी साइड में रखता हूँ मैं। और ये देखिए मेरे सेल निकल चुका है, जो अपन बोया बाय M1 को निकाल के बताएंगे तो इसमें लगाने का। और ये कैमरे के यूज़ में आता है, तो इसका अपना कोई मतलब नहीं है। अपन स्मार्ट मोबाइल के लिए बता रहे हैं, लेकिन ये कैमरे के यूज़ में भी आता है आपके। तो मैं इसको साइड में रखता हूँ। जैसे कि मेरे कॉलर वाली आ चुकी है, तो मैं इसको निकाल के बता देता हूँ। ये कंट्रोल करती है, जैसे कि अपने माइक पड़े नहीं भी इसको कंट्रोल करती है इसको। तो मैं इसको साइड में रख के बताता हूँ आपको। इससे पहले मैं सेल भी बता देता हूँ। इसका सेल भी है। इस सेल को घुमा मत देना, नहीं तो फिर मिलेगा नहीं सेल। ये जो बोया बाय M1 का आता है वो इसके साथ ही लगाना है इसमें।
जैसे कि मेरे रबड़ आ चुका है। रबड़ का मतलब है ये जो अपने बोया Y-M1 के साथ रखता है, इसको वॉइस क्वालिटी बढ़िया लाने के लिए करता ही है। तो ये देखिए मैं इस वॉइस को रख देता हूँ, पहले इसको स्टैंड को लगा देता हूँ पहले मेरे बोया Y-M1 के साथ। तो इसको अटैच कर लेना, एकदम हल्का सा टच करना, नहीं तो ये टूट भी सकता है अपना बोया Y-M1। तो जैसे टूट जाएगा तो रिटर्न तो हो ही जाएगा आपके। तो ये देखिए स्मार्ट मोबाइल क्या काम में आता है, तो इसको ऊपर कर दोगे तो कैमरे के काम में आता है। इसको भी अपन को छेड़ना नहीं है, स्मार्ट मोबाइल में रखना है। तो स्मार्ट मोबाइल ऑफ में रखना है इसको। तो इसको खोल भी सकते हो आप, खोलने के बाद इसके अंदर सेल लगेगा, तो मैं आप खोल के लगा देना इसमें सेल। मैं नहीं बताऊँगा ये चीज़, तो नॉर्मल बात है। तो इसमें साइड में देखिए जो जो सामान निकले हैं मेरे, आपको बता देता हूँ एक बार प्रॉपर्ली। तो देखिए बिल विल है और इसमें कैमरे के काम में आता है, और ये बॉक्स वॉक्स है कि देखिए मेरे ये सब सामान निकला है। तो अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि इसकी लिंक दे दूंगा मैं आपको बोया Y-M1 के डिस्क्रिप्शन में। तो जैसे कि मेरी ये फर्स्ट बोया Y-M1 की अनबॉक्सिंग खत्म होती है। तो जैसे कि मैंने आपको अनबॉक्सिंग तो बता दिया बोया Y-M1 की, और अब मैं आपको सेकंड अनबॉक्सिंग बताऊंगा 200 से 300 रुपये माइक की, कॉलर माइक की। तो चलिए मेरी सेकंड अनबॉक्सिंग करते हैं अपन। दोस्तों जैसे कि मेरे दूसरा माइक आ चुका है, 100 या 200 रुपये का माइक है ये है। तो मैं इसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप इसको प्रोवाइड करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो मैं इसको पहले फाड़ के आपको अनबॉक्सिंग बताता हूँ। तो मैं इसको फाड़ लेता हूँ एकदम प्रॉपरली, आपको भी थोड़ा सा मैं फास्ट कर देता हूँ वीडियो कॉल का सा। तो देखिए मैं फाड़ लेता हूँ। तो फाड़ने के बाद देखिए मेरे निकला है जैसे कि, और ये रेपर पूरा खाली है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो देखिए मैं इसको आपको अच्छे से दिखा देता हूँ, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो इसको साइड में करते हैं। जैसे कि मेरा माइक है 200 या 300 रुपये का, तो इस माइक को मैं निकाल लेता हूँ। निकालने के बाद देखिए मेरा माइक है, तो इसकी मैं आपको अनबॉक्सिंग तो बता ही दिया हूँ। तो अब मैं इसकी टेस्टिंग करके बताऊंगा इन दोनों माइक की। तो मैं जैसे कि इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप इसको प्रोवाइड करना चाहते हो तो कर सकते हो 200 या 300 रुपये माइक की। जैसे कि इन दोनों माइक की मैंने अनबॉक्सिंग तो करके बता ही दिया अब आपको। अब इनके आ गई है टेस्टिंग करने की बारी। अपन सबसे बेटर माइक कौन सा है इन दोनों में से, या 200 वाला है, ये इसमें 800 750 वाला माइक बढ़िया है, इसमें से बेटर कौन सा है। तो चलिए अपन अनबॉक्सिंग तो कर ही दिए थे, अब टेस्टिंग करने की बारी आ चुकी है। सबसे पहले अपन करेंगे टेस्टिंग बोया Y-M1 की। तो चलिए मैं अभी जिस वॉइस से बोल रहा हूँ वो बोया Y-M1 है। आपको वॉइस तो आ ही रही होगी समझने, आप दिमाग में बिठा लीजिए इस वॉइस को कि कैसे आ रही है वॉइस। फिर आप अपन करते हैं 200 या 300 रुपये माइक की, कि कैसे इनकी टेस्टिंग होती है और किसकी बेटर है इन दोनों में से। तो दोस्तों जिस माइक से अभी मैं बोल रहा हूँ वो 200 से 300 रुपये का माइक है, और इसकी 2 घंटे की भी गारंटी नहीं है। जैसे इसका नाम भी है कॉलर माइक है। तो अभी आपको वॉइस समझने तो आ रही है मैं कैसे बोल रहा हूँ, और आपको वॉइस क्वालिटी तो आ रही है कि इन दोनों में से वॉइस क्वालिटी किसकी अच्छी है। तो अभी मैं बोल रहा था इसको दिमाग में बिठा लीजिए, जो मेरे बोया Y-M1 की थी इसको तो बिठा लियोगे आप, और ये 200-300 रुपये माइक की भी दिमाग में बिठा लो। तो देखिए मैं बोल के बताऊँ जो 200 या 300 रुपये माइक की है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने अभी तक आपको वॉइस साउंड चेक करवाई थी, वो एक तो टेस्टिंग थी 200 या 300 रुपये माइक की, और इससे पहले मैंने आपको बोया Y-M1 की तो टेस्टिंग करके बता दी थी। तो अब इस वीडियो को एंड करने का टाइम आ चुका है, क्योंकि मैंने अनबॉक्सिंग और टेस्टिंग ही बतानी थी इस वीडियो में। तो इस वीडियो का एंड करते हैं अपन। चलिए जैसे कि मैं एंड करता हूँ इस वीडियो का। तो दोस्तों जैसे कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताएं, और यदि आपको हमारी अनबॉक्सिंग और टेस्टिंग अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना ना भूले। ऐसे में टेस्टिंग से रिलेटिव और अनबॉक्सिंग से रिलेटिव और टेक्नोलॉजी से रिलेटिव वीडियो जरूर लाता रहूंगा। तो जब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।